Too good to be bad. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपके साथ कलीम अल्लाह। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कीबोर्ड की स्पीड को कैसे स्लो या तेज़ किया जा सकता है। अक्सर वो ये होता है कि कीबोर्ड जब हम टाइप करते हैं तो एक के बजाय दो बार टाइप होता है। इसको कंट्रोल करने के लिए आज की वीडियो में आपको बताऊंगा। और वीडियो देखने से पहले जिस दोस्त ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल की ऑप्शन सेलेक्ट में करें। काफ़ी जो है ना मसले मसाइल हो जाते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप जाएंगे कंट्रोल पैनल में। कंट्रोल पैनल को ओपन किया। अब आप कीबोर्ड की सेटिंग में जाएंगे। कीबोर्ड की सेटिंग में चले गए। अब यहाँ पे ये आपका विंडो आ गई है जिसमें आप स्पीड को अपनी मर्ज़ी के मुताबिक सेट कर सकते हैं। जैसा कि ये नीचे लिखा हुआ है, क्लिक हियर एंड होल्ड डाउन अ की टू टेस्ट रिपीट रेट। तो यहाँ पे आप टाइप करके चेक कर सकते हैं कि आपकी इस टाइम टाइपिंग स्पीड कीबोर्ड की सेटिंग की क्या है। जैसा कि हम लिख रहे हैं तो क्लिक हियर लिखने के दौरान ये आप देख रहे हैं कि जी एक दफ़ा सी प्रेस किया लेकिन ये दो दफ़ा लिखा गया। तो इसको कंट्रोल करने के लिए हम इसकी रिपीट रेट को स्लो कर लेते हैं। ये आप जितना स्लो करेंगे ये उसी हिसाब से ये टाइप होगा। इसी तरह आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक इसको फास्ट भी कर सकते हैं और यहाँ इस तरह ड्रैग करके इसको स्लो भी कर सकते हैं। इसी तरह जो है ना ये रिपीट डिले है, इसमें आप अगर शॉर्ट में करते हैं तो ये आप यहाँ पे टाइप करके देखें कि ये शॉर्ट टाइम में पंच हो रहा है। और अगर लॉन्ग टाइम में कर रहे हैं तो आप इसको चेक करेंगे ये लॉन्ग टाइम में हो रहा है। इसको अपने हिसाब से सेट कर लें। इसी तरह नीचे कर्सर ब्लिंक रेट होता है, अगर इसको आप नन पे क्लिक कर देंगे तो ये आपका मिनिमम टाइम पे ब्लिंक करेगा। इसी तरह अगर आप इसकी स्पीड फास्ट करते हैं तो ये फौरी, ये देख रहे हैं आप यहाँ पे ये देख रहे हैं कि ये फास्ट स्पीड में ब्लिंक कर रहा है। जहाँ पे आप फास्ट या इसको स्लो जिस तरह भी करना चाहते हैं वो इसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ये करने के बाद आप इसको अप्लाई करेंगे और ओके करेंगे। इसमें स्पीड के साथ ऊपर आपको हार्डवेयर की ऑप्शन नज़र आ रही है। ये हार्डवेयर की ऑप्शन जो है ये इसके डिवाइस के ड्राइवर के रिलेटेड है, सॉफ्टवेयर के रिलेटेड। तो ये हम इसको ओके कर देंगे। अभी हमारी ये स्पीड हमारी मर्ज़ी के मुताबिक ये हो चुकी हुई है। अल्लाह हाफिज़।